Ajanulambita bhujau kanika badatau sankirtanai kapitarau kamalayataksau viswambharau dijavarau yugadharma palau bande jagat priyakarau karunavatarau. He Krishna Karuna Sindho Dinabandho Jagatpati Gopi Sahagopika Kanta Sri Radha Kanta Namastute Bhajami Radhang Marabinda Netrang Smarami Radhang Madhura Smitasyang Badami Radhang Karuna Bharadrang Tattva Mamanyasti Gatirna Kvapi Vrindai Tulasi Debbai Priyai Kesavasyacha Krishna Bhakti Pradidevi Satyavatai Namo Nama Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sri Vasadi Gauru Bhakta Vrinda Bula Ek bar haath utha ke rakhe Bula Hare Krishna Krishna, Krishna, Hari, slowly, slowly. Hari Rama, Hari Rama. Sab phato aa rahe ki nahi? Rama, Rama. Aur ek baar zor se bolo. Bolo Hari Krishna, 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 Hari, Hari. Hari Rama, Rama, Rama. Aur ek baar zor karke bolo. Bala Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, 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 Hare Hare, Hare Bol. Sarvapratham, Hare Krishna, ab log thodi thodi aage aa jaoge. Is taraf pe thodi baith jao. Usko khol do. Haan. Aur thoda idhar aa ja. Krishna Kripa, tum to teen jagah le liya. Hare Krishna. Hare Krishna, come here. Come here. Sarvapratham, Mere Guru Pad Padma, Nitalila Bravishtam Vishnu Pad, Ashtotar Satasri, Sri Sri Madh Bhakti Sri Roop, Siddhanti Goswami Maharaj Ke Charna Kamalame, Ananta Koti Sashtanga Dandavat Pranam Kartam. Tatpashyat mere Sikhya Guru Pad Padma Nitalila Bravishtam Vishnu Pad Ashtotar Satasri Sri Sri Mad Bhakti Vedanta Srila Narayana Goswami Maharaj Ke Charno Sarajame Sraddha Puspanjali Arpan Karta Hu Upasthit Vaishnava Vaishnavi Mata Pitai Bhai Behni Sabhi Ko Main Jatha Yogya Pranam Karta Hu Hare Krishna Aaj Hum Logon Ka Bahut Bahut Achha Din Hai Sri Syam Prabhu and Sri Madhurati Didi. Where are they both? Oh, Hare Krishna. That's why today, in their house, sit down. That's why today, in their house, we are doing Bhagavan's katha and Bhagavan's kirtan to do all of us here. That's why Sri Bhakti Vinod Thakur says, बोले जय दीनागरी है बोलो उसको बाद में कोई बोल नहीं रहा कोई इसको याद नहीं हाँ देखो ये घिरो है इसलिए जय दीनागरी है भजन देखी ग्रीह ते गोलक भाया जय दीनागरी है भजन देखी ग्रीह ते गोलक भाया सोध भक्ता चरण रेनो भजनानो कोला सोध भक्ता चरण रेनो भजनानो कोला इसलिए श्री भक्तिविनोद ठाकुर कहते हैं जिस दिन ओके सिट डाउन नाइसली ओके बोले जिस दिन अपना घर में भगवान की भक्त लोग आए और घर में भगवान का भजन हो कीर्तन हो कहते वो गृह किया है हरे कृष्ण ओके कम यार प्रभु जी कम कम तो तुम भी बैठ जाओ यहीं पर बैठ
Hare Krishna. O mala leya. Merga. Okay. Giriraj Maharaj ki aaj. Hare Krishna. Ha, baith ja. Sit down. Baitho, baitho. Koi dikkat nahi. Baitho, baitho, baitho. Sashi kala? ठीक बैठ बैठो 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 हरे कृष्ण सीट डाउन बोले श्री गुरुदेव की बोले श्रील प्रभुपाद की बैठो हरे कृष्ण इसलिए श्री भक्ति विनोद ठाकुर कहते हैं जिस दिन घर में भक्त लोग आए घर में भगवान का कीर्तन हो और घर में भगवान की कथा हो कहते वो घर क्या है कहते घर नहीं यह सिर्फ वृंदावन धाम है आपको लग रहा है कि नहीं वृंदावन धाम में बैठे हो लग रहा है कि नहीं हाँ इसलिए जहाँ पर भक्त लोग है ना जहाँ पर भक्त लोग है वहीं पर श्री वृंदावन धाम है इसलिए कहते जीवन में बात मत करो एकदम चुप ही जाओ इसलिए कहते जीवन में कहते भगवान के भक्तों का संग कब मिलता है इसलिए भागवत में बताए भवा अपवर्ग भ्रमेत जदा जनस्य तहीर अच्युत सत समागम और सत समागम जहीर तदैव पराबरे से जाए त्वई रति इसलिए भागवत में बताए कहते साधारण भाग्य से भक्तों का संग नहीं मिलता है कहते भवा अपवर्ग भ्रमेत जदा जनस्य कहते भगवान से हम बिछड़ तो हुए पता नहीं कितने अनादिकाल से कृष्ण बोले सही जीव अनादि बहिर्मुख अनादिकाल से कब से भगवान से बिछड़े हुए हमें पता नहीं और तब से हम ये 84 लाख जोनी और 14 ब्रह्मांड में हम भ्रमण कर रहे हैं लेकिन कहते ऐसे भ्रमण करते करते कहते जीवन में ये भक्तों का दर्शन कब होता है जीवन में संत दर्शन भक्त दर्शन कब मिलता है बोले तहिर अच्युत सत समागम जब जीव को ये भव सागर से जन्म मृत्यु का दुख कष्ट से निकलने का समय आता है मतलब हमें और ये संसार में भटकना नहीं जन्म मृत्यु हमारी समाप्त दुख कष्ट हमारी समाप्त हो गई बोले तहिर अच्युत सत समागम तभी जीवन में किसी भक्तों का हमें जीवन में दर्शन मिलता है लेकिन जब भगवत भक्तों का दर्शन मिल जाए फिर क्या होगा बोले पराबरे से जाए तो ही रति जैसे शराबी को पास में बैठो शराब पीना शुरू करोगे हैं इसलिए जो जुआ खेलते हैं उसको साथ में बैठो जुआ खेलना शुरू करोगे जो चोरी करते हैं उनको साथ में बैठो फिर चोरी करना शुरू करोगे जो सिगरेट फूंकते हैं उसको साथ में बैठो फिर सिगरेट फूंकना शुरू कर दोगे हैं जैसे संग करोगे ना तुम्हारी रंग एकदम वैसे ही बदलेगा जैसे संग करोगे वैसे ही रंग बदल शुरू हो जाएगा अगर हम भक्तों का संग करें तो फिर क्या होगा हम भगवान की भक्ति करना शुरू कर देंगे हैं भक्ति कर इसलिए बराबरे से जाए तो ही रति भक्तों का संग से ही भगवान की कथा श्रवण करते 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 धीरे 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 हमारी मन क्या होगा भगवान की भजन में भगवान की भक्ति में लग जाएगी देखो तुम लोग हॉलैंड में रहते हो तुम लोग विदेश में रहते हो लेकिन जो सौभाग्य तुम लोगों को प्राप्त है ना वृंदावन में रहने पर भी वो सौभाग्य वृंदावन वासियों को भी सौभाग्य नहीं मिलता है रहते हैं वृंदावन में लेकिन कोई चोरी डाकू सिगरेट फूकना शराब पीना वो थोड़ी वृंदावन में रह रहे हैं वो वृंदावन में नहीं रह रहे देखने के लिए लगता है वृंदावन में रह रहे हैं लेकिन वृंदावन में नहीं रहते हैं क्योंकि उनकी भावना जहाँ पर ना वो वहीं रह रहे हैं लेकिन आप लोगों को दिखता है आप रह रहे हो हॉलैंड में लेकिन रह रहे हो कहाँ पर वृंदावन में कहाँ रह रहे हो कहाँ रह रहे हो वृंदावन में क्यों भक्तों का संग कर रहे हो हरि कथा सुन रहे हो हरि भगवान का कीर्तन कर रहे हो हैं इसलिए जैसे हम संगत में रहेंगे ना
हमारे ठीक रंग वैसे बदल जाएगा। इसलिए बड़े भाग्य से कहीं हमें ये भक्तों का दर्शन, बड़े भाग्य से हमें भगवत भक्तों का दर्शन हमें प्राप्त हुआ है। इसलिए हरे कृष्ण, ए वो दोनों बच्चों को अलग कर दो, ये दोनों बच्चों को अलग कर दो, एक साथ में मत बैठा करो, हरे कृष्ण। इसलिए हम लोग श्रवण कर रहे थे माधुर्य कादम्बिनी, क्या सुन रहे थे? कल मैंने क्या सुनाया था, किसको याद है? कौन बोलेगा, बोलो। यस्टरडे व्हाट आई टोल्ड, एनीबडी रिमेम्बरिंग व्हाई नेसेसरी टू यू वर्शिप टू कृष्ण, व्हाई मेनी डेमिगॉड्स बट व्हाई नेसेसरी टू यू वर्शिप टू कृष्ण। कल मैंने, किसको याद है, हाथ उठाओ। हु कैन स्पीक, रेज योर हैंड, हु इज द रिमेम्बरिंग, बोलो। कुछ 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 याद नहीं, सब घोल कर खा ले रहे सबके सब। आर यू रिमेम्बरिंग यस्टरडे व्हाट आई स्पोक टॉल, तुम बता सकती हो? हाँ बोला, ये समथिंग बोला, उसको माइक दो। हाँ नमो विष्णुपदाय राधिकाय अध्यात्मने श्रीमद्भक्त्यै पञ्चाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। इसको इधर कर दो। बोलो, धीरे धीरे सिखाओगे ना, कैसे सिखाओगे, बोलो। इंग्लिश यस्टरडे Maharaj was explaining about Srila Sukadev Goswami that before he knew about Krishna, he was completely immersed in Brahma Chinta, in Brahma Gyan. That when he actually heard the description of Krishna, there is a verse that Srimati Radharani speaks. Huh? Okay, yeah, that's the one. that when he heard this verse, he completely came out of the trance of Brahmachinta, and he gave everything up. And this verse, Maharaj is explaining that Nataraj is referring to Shankar, but Natavar is referring to Krishna. Krishna, who is the husband, or husband of Shiva. But how can Krishna be the husband of Shiva? Because Nat means the dance, the tandav dance that Shiva performs. But Krishna, when he is dancing on a snake. How can somebody, you know, dance on a snake? And also the other verse. Try. They try telling meaning. No need to telling the meaning. The verse that Srila Sukadev Goswami composed is Anupetana. You can tell what is it. Premanandi, can you speak? You know why necessary to worship to Krishna? Why not another demigoddess? Some remembering something? I remember that you were talking about Bhasmasur and Ravan. They were worshipping Lord Shiva. That no. This is it. Premanandi, tumhar kya yaad bolo? Hey, anybody not remembering yesterday? Ke bata sakti ho? Yeah. Yeah. And he has such a good personality. Yeah. And. Nah. You look so fail, okay? Kaam ki nahi. Bola. The first thing is, whenever you look at someone, you have to know his personality. Yeah. What is the personality of Krishna? This material wall, you know, if you give marriage to your daughter, then you say to how. His personality, how he look like, you know. First, you start to this thing. Bolo. Yes, in this verse. Loudly. This verse which Didi described, Varhapidam Natavarva Kukarnayaka Mikram.
It is described, Barha Kudam Natavaravat, the one who wears peacock feather on his head. He's walking as Natavaravat. When he's walking through the forest, it's like a dance. Karnaya Kanikra, he has this flower on his ear. And this flower has this form in which direction the flower points out. It is being described that the gopis are seeing, oh, Krishna is doing his lila today in that direction. So the gopis are following this. Karnaya Kanikra. He is wearing by Janki Malam a beautiful flower with six kinds of flower, forest flowers in his neck. And when he walks, this by Janki Malam is going here and there. And this, why is Krishna wearing this karna, this flower in this ear? Because when he's looking at the gopis with his sidelong lens, he puts the flower on the other side, so the gopis are looking. And he is so attractive, so much effulgence is coming from him. He's wearing this yellow pitambar. And why is he wearing this yellow pitambar? Because this yellow is the lens and the effulgence of Radharani. And that's why Krishna is wearing this yellow pitambar. And Radharani is wearing this bluish color because Krishna is blue. In this way, his personality is attracting all the Vrajavasis. Then? More. Ha, And who is his father? Because we have to know when somebody's personality, you have to know when this girl is marrying to someone. In India, there's being chosen to which family someone is going to marry. Then you have to know, who is his father? His father is Nanda Baba. It's being said this Nanda Baba is giving bliss to all Vrindavan because he is giving birth to Krishna. Then who is his mother? Yashoda. Yashoda is giving, is serving all the Vrajavasis. Is the personality, this which is worshipful. And then? Then? You know, first is the how he look like. Second, looking how his family, you know. Then he saw, first he look like very beautiful. Then how he the family, well, family, this Nanda, he is the very, you know, very kindful. Yashoda meaning he gave to everybody, you know, everybody gave to respect. And this is the brother, he is the Dau Dayal, he is the very, very merciful. You know, this is second thing. Third is the, what, not nature, third is the, you know, when our India, when gave marriage to some lady, first they are looking, how, what he doing this by. Our Indian culture, this lady is not going outside working. Only husband, he go outside working. Always ladies staying the house, look, this house. So, how, you know, to pass. Kade usko pass mein kuch paisa hai ki nahi? Haan? Haan? Haan, how much he have reached, you know. Kitna paisa hai usko pass mein, karta hai kya? When the third question is the, oh, Jayati te dhikam janmana braja srayata indira saswadatrahi. You know, Kadu is the very richest, even Lakshmi, he is the worship with this lotus feet. Telling not one Lakshmi, the thousand Lakshmi, he is worship with his lotus feet. Meaning, he is the very richest person. If you gave marriage to your girl, she is staying like this one queen, you know, like this queen. Well, oh, very good. Now, third question is that, how is the nature, you know? His nature is the very good nature. Then he's telling fourth slope. You know, somebody remembering this fourth slope? Aho bakyam stanakal kutam jigyasayapi asabdhi. You know, so Krishna even Putana, when is he coming? He's the demonic, bring to Paijan, and he completely is the, you know, killing to everybody's son. But he bring to Paijan, but Krishna is so merciful, even he give to him Goloka Vrindavan. So when Sukhdev Goswami heard this thing, then he left all Brahma Gyan and coming to the spiritual life. Yeah. Okay, Vala Sukhdev Goswami ki. Yeah. You know, so you are asked to you, necessary you are try little remembering, okay? Little remembering. Okay? Bring everybody notebook, you know? Hare Krishna. You know, when you, Gurudev Bhakti Vedanta Narayana Goswami Maharaj, when he gave class in Mathura, everybody, you know, Ban Maharaj, Madhava Maharaj, Tirath Maharaj, Siddhanti Maharaj, you know, you are take, everybody would take one notebook, you know, you are take one notebook. Everything Gurudev, what he gave class, everything you are do note, you know. Why? You know, next day Gurudev asking again.
So everybody who had, then coming this next day, everybody not coming to like this class. No, they are completely preparation. Gurudev, what he gave class yesterday, Gurudev is asking. So they are doing preparation. So, you know, after Gurudev, so many preachers, they are preaching to everywhere. So many preachers, they are preaching to everywhere. Okay, Hare Krishna, I want, you are after one Vijay, everybody. One Vijay. Vijay means victory, you know. So, if you want like this Vijay, then what happening? One day, whole Holland became holy land, you know. Whole Holland became holy land. So, everybody became Krishna consciousness. Okay? Hare Krishna, abhi main Hindi bolunga. Meri angrezi achhi nahi, Hare Krishna. Hari bol. Isliye, abhi hum logo ne kal shravan kiya tha, Bhagavan ki bhakti bada na gyan bada hai. Isme hum logo ne shravan kiya tha, nahi, bhakti badi hai, gyan bada nahi. Agar gyan bada hota to, Sukhdev Goswami jaise brahma gyani, wo kabhi bhi brahma gyan ko chhod karke, wo bhakti mein कभी भी नहीं आते. इससे प्रमाणित होता है ज्ञान से भगवान की भक्ति श्रेष्ठ है. इसलिए आज हम श्रवण करेंगे. ये जो भक्ति है ये स्वतंत्र है. भक्ति किसी चीज को डिपेंड नहीं करता है. भक्ति कहीं भी, भक्ति किसी के हृदय में, कभी भी भक्ति हृदय में प्रकाशित हो सकता है. भक्ति छोटे से छोटे व्यक्ति के हृदय में प्रकाशित हो सकता है और बड़े से बड़े व्यक्ति के हृदय में प्रकाशित हो सकता है. अगर कोई बोले नहीं, भक्ति है ना जो ज्यादा पैसा वाला हो, नेम फेम हो, शायद भक्ति उनके हृदय में प्रकाशित होता है. बोले नहीं, उसके हृदय में नहीं. भक्ति है, भक्ति केवल निर्भर करता है भगवान जैसे सर्वतंत्र स्वतंत्र है. भक्ति भी सर्वतंत्र स्वतंत्र है. वो कहीं भी किसी स्थान पर प्रकट हो सकती है, कहीं भी. जैसे सबरी, छोटे जाति की सबरी है, लेकिन भगवान भक्ति उसके हृदय में प्रकट हुई. लेकिन वो आश्रम में बड़े बड़े ब्राह्मण लोग रहते थे, बड़े बड़े ब्राह्मण लोग रहते थे वहां पर, लेकिन उसका हृदय में प्रकटित नहीं हुई है. उन लोगों ने जब सबरी आई, आप लोग जानते हो, जब सबरी वो छोटे जाति के आई, जब गुरुजी, जब उनको सेवा की भावना देखी गुरुदेव ने, क्या सेवा करती हैं, रात में दिखा करके नहीं, हम सबको दिखा दिखा कर सेवा करेंगे, बोले ऐसे नहीं. इसलिए जब सबके सब सो जाते थे और रात में क्या करती थी, आश्रम का चारों तरफ को साफ सुथरा कर देती थी हैं, और जंगल से लकड़ी को, सूखी लकड़ी को बीन करके लाती थी और गुरुजी को घर को सामने रख दिया करती थी. जब गुरुदेव सवेरे उठते थे, देखते थे भैया ये क्या बात है, सवेरे उठो तो आश्रम का चारों तरफ में साफ सुथरा है और देखो सुखी सुखी लकड़ी. कभी कभी ये ब्रह्मचारियों को बोलना पड़ता था, लकड़ी लाए नहीं, साफ किया नहीं, बोलने पर भी सेवा नहीं करते थे, लेकिन इस सवेरे उठते ही चारों तरफ साफ सुथरा है, फिर सुखी सुखी लकड़ी यहाँ पर. और जब गुरुजी स्नान के लिए जाते हैं ना, गुरुजी स्नान के लिए जाते हैं पंपा सरोवर में, रास्ता को, रात में रास्ता को साफ सुथरा कर देती अच्छी तरह से. अभी मातंग ऋषि ने देखा, भैया ये काम को कौन करती है. एक दिन उन्होंने रात को छुप करके देखा. क्या छुप करके देखा, उन्होंने देखा ये काम ये सबरी करती है. तो उन्होंने बेटी बोले, इधर आ बेटी, बोले तो ये क्यों करती है. बोले गुरुदेव, मैंने अपने आप को अपना शिष्य मान लिया, आपको मैंने आपका गुरु मान लिया. अभी जो गुरु मान लिया, मैं तो छोटी जाति के, अब आश्रम में कथा करते हो, मैं तो आश्रम में प्रवेश नहीं कर सकती हूँ. इसलिए सोचा जब तक सेवा नहीं करोगे ना, तब तक मेवा नहीं मिलेगा. जो सेवा करेगा उसको मेवा मिलेगा. इसलिए कोशिश करनी चाहिए जितना दूर हो सके सेवा करे, सेवा लेना नहीं, जितना दूर हो सके सभी की सेवा करे. आप देखोगे जो जितने सेवा करेगा, जितने सेवा करेगा ना, उसका हृदय में वेद पुराण उपनिषद शास्त्र अपनी आप, उसके हृदय में अपनी आप प्रकट होगा, अपनी आप. क्योंकि ये जो ब्रह्म विद्या है, ये साधारण विद्या नहीं, ये ब्रह्म विद्या है. कहते जमे वैसे वृणुते तेन लभ्य तसई से आत्मा विवृणित तनिस्वाम. तभी किसके हृदय में भक्ति प्रकट होती है, जब भगवान खुद उसको देते हैं. बोले भगवान देंगे कब, भगवान देंगे कब, भगवान तभी देंगे
जब उनको निष्कपट सेवा देखेंगे, कहते बस्य कुर्बन्ति माम भक्त्या सतपत्निं सतपतिम यथा। जैसे एक पतिव्रता नारी पति की सेवा करते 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 उसको इतना वशीभूत कर देती है, इतने वशीभूत कर देती है ना, वो पत्नी के अंगुल पर पति नाचता रहता है। पत्नी अगर बोलेगी उठो, पति खड़े हो जाएंगे, बोले चलो, फिर पति चलेगा, बोले बैठो, फिर बैठेगा। हैं, क्यों? कारण वो सेवा करती हैं, इसलिए सारा पैसा कमाएगा। लेकिन पैसा ला करके महीना भर कमा, लेकिन ये सारे ईरो पत्नी को दे देगा, उसको दे दो। बोले क्यों? अगर पत्नी से मांगे ना, भैया कुछ पैसा दो, 1000 कई बहुत सुनना पड़ेगा। बोले इतना पैसा क्या करोगे, कहाँ लगाओगे, किस लिए करोगे? हैं, बोले ये नहीं, इतना पैसा कि नहीं, इतना पैसा से हो जाएगा। पैसा कमाया उसने, दिया उसको, लेकिन मांगो ना 1000 कई फत देना पड़ेगा उसको, 1000 जवाब देना पड़ेगा। बोले क्यों? वो पति की सेवा करती हैं, पति की सेवा करती हैं। इसलिए भगवान कहते जो जितने निष्कपट से भगवान की सेवा करेगा, भगवान उसको ब्रह्म विद्या, तभी उसके हृदय में ये ब्रह्म विद्या को प्रदान करते हैं। इसलिए गुरुदेव तो साधारण थे नहीं, वो गुरु है, भारी है। अभी गुरुदेव ने देखा इसके हृदय में सेवा की भावना है, सचमुच से यही ब्रह्म विद्या प्राप्ति के अधिकारी है, यही ब्रह्म विद्या को पा सकती है। बोले बेटी एक काम करना। बोले क्या? बोले तुम आश्रम में आकर के पीछे बैठ कर कथा सुनना। बोले गुरुजी हम छोटे जाति के, यहाँ पर बड़े बड़े ब्राह्मण रहते। बोले बेटी चिंता मत करो, तुम आकर कथा सुनना। जब दूसरे दिन उन्होंने आश्रम में प्रवेश किया, वहां पर तो सब बड़े बड़े ब्राह्मण थे, वो सब के सब चिल्ला पड़े, ए सबरी, तुमने इसके आश्रम में प्रवेश कैसे कर गई? ये आश्रम गंदा हो गया, गोबर पानी लाओ, गोबर मूत्र लाओ, छिड़काया करो, ये आश्रम गंदा हो गया है, इसने प्रवेश कर गया, तेरे को आदेश किसने दी? मातंग ऋषि ने कहा मैंने आदेश दी। बोले गुरुदेव आपका लगता है बुद्धि आपका भी खराब हो गया है, आपका बुद्धि भी खराब हो गया, ये छोटे जाति के हैं, ये अंदर में प्रवेश करके तो आश्रम अपवित्र हो जाएगी। बोले नहीं, ये पीछे बैठ कर कथा सुनेंगी। बोले अगर ये कथा सुनेगी गुरुदेव, हम सबके सब आश्रम से निकल जाएंगे। बोले सबके सब निकल जाओ, कोई बात नहीं, लेकिन इसको अकेला में इसी को ही कथा सुनाएंगे। जितने ब्राह्मण सब चले गए दूसरे जगह पर, एक जगह पर रहे, लेकिन मातंग ऋषि अकेली इनको कथा सुनाए। और गुरुजी बोले देख बेटी, एक दिन भगवान नहीं अपना भैया को साथ में एक दिन यहाँ पर आएंगे, सबसे पहले तुम्हारी आश्रम पर आएंगे, तुम यहीं पर रहो। गुरुजी उपदेश दिए और उनको देख करके गुरुजी चले गए, और सचमुच से भगवान राम लक्ष्मण एक दिन उनके घर में आए। उन्होंने अपना आँखों का आंसू से उनके चरण धोए, भगवान को झूठे बेर खिलाए, भगवान झूठे बेर खा रहे थे। बोले बहु विध स्वाद बताए, उनको भक्ति प्रदान की। लेकिन उसको बाद में कहां पर गई, वो ब्राह्मण को पास में जब गए, बोले तुम लोगों को बताओ क्या चाहिए। देखो गुरु जी की अगर कृपा नहीं हो ना, वैष्णव का कृपा नहीं हो, बुद्धि कैसे भ्रष्ट हो जाता है। भगवान आए तो उनसे भक्ति नहीं मांगे, उन्होंने बोले ठाकुर जी यहाँ पर एक तालाब है, इसमें हर समय कीड़े पड़े रहते हैं, और इसमें जो पानी है ना मिट्टी मिट्टी रहता है और कीड़े पड़ जाते हैं, इसलिए आप थोड़ी कृपा करो, थोड़ा साफ सुथरा हो जाए।
बोले एक काम करो, जो सबरी है ना उसका चरण धो करके उसको चरणामृत ले आओ और वो चरणामृत को ये कुंड में छोड़ दो, अपने आप साफ हो जाएगा। बोले क्या, उसकी वजह से हमने आश्रम छोड़ दिए और गुरु जी कहते हैं उसकी चरण धो करके छोटी जाती है और उसको चरण धो करके चरणामृत ले आओ। लेकिन भगवान का आदेश है, हैं, जब उन्होंने चरणामृत लाकर चरणामृत छोड़ दिया ना, अपने आप कुंड साफ हो गया और उसकी चरणामृत में रोज स्नान कर रहे। कौन स्नान कर रहे? ये बड़े बड़े ब्राह्मण लोग। इसलिए यहाँ पर कहते हैं विश्वनाथ, जो भक्ति है वो सर्वतंत्र स्वतंत्र है, वो भक्ति कहीं भी प्रकट हो सकती है। छोटे से छोटे व्यक्ति, बड़े से बड़े व्यक्ति का हृदय में ये भगवत भक्ति प्रकट हो सकती है। लेकिन जो भक्ति प्रकट होती है कैसे, तो बताए भक्तिस्तु भगवत भक्त संगना परिजायते सत्संग प्राप्त पुंभी सुकृत पूर्व संचित। भक्ति कैसे प्रकट होती है? बोले भक्तों का कृपा से। जब तक भक्तों का कृपा नहीं होगा ना, हजार तुम चेष्टा कर लो, हजार अपना अपना शरीर को रगड़ लो, लेकिन वो भगवत भक्ति तुम्हें नहीं मिलेगी। हैं, कोई बोलेगा अरे अपने आप हम कर लेंगे भक्ति, जरूरत नहीं, नहीं अपने आप होने वाले वस्तु नहीं, ये तो भक्तों की कृपा से ही भक्ति मिलती है। इसलिए भागवत में श्री रघुगण महाराज हैं को श्री भरत महाराज कह रहे हैं। बोले एक समय एक स्टोरी सुन लो, हरे कृष्ण, स्टोरी नहीं ये तत्व की बात, ये जीव गोस्वामी, ये बात को जीव गोस्वामी कहते हैं, ध्यान देकर सुनना। बोले एक समय भगवान कृष्ण जितने वेद पुराण उपनिषद गीता भगवान सबको बुलाए। कौन बुलाए? भगवान कृष्ण सबको बुलाए, बुलाओ सबके सब, सारे शास्त्र आए। तो भगवान ने कहा देखो आज मेरे एक क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन का आंसर तुम दो को सबको देना पड़ेगा। बोले बोलो प्रभु क्या आपकी क्वेश्चन है? बोले क्वेश्चन ये है, भगवत भक्ति प्राप्त करने का सबसे सरल उपाय क्या है? भक्ति कैसे जीवन में भक्ति मिलेगी, इसका सबसे सरल उपाय तुम लोग बताओ और भक्ति का डेफिनेशन बताओ। तो उन्होंने वेद को खड़े किए, बोले वेद बताओ तुम्हारी क्या इस विषय में, तुम्हारी क्या सिद्धांत ओपनिंग क्या है। वेद खड़े होकर के बड़े बड़े तत्व दर्शन, बड़े बड़े उन्होंने सूत्र को बताए, हैं, बड़े बड़े उन्होंने मंत्र बताए। बोले तद विष्णु परमम पदम सदा पश्यन्ति सूरय। बोले देव जो देवता लोग है अपना दिव्य ज्ञान को द्वारा हर समय भगवान को दर्शन करते रहते हैं। वेद ने अपना अपना मंत्र को खूब बोले, लेकिन जब बोले भगवान कृष्ण सुन सुन करके बोले हाँ तुमने बहुत अच्छी बात बताया, लेकिन बैठ जा, सिट डाउन, क्योंकि मैं जो प्रश्न कर रहा था ना इसका एकदम पूर्ण उत्तर मेरे को मिला, बैठ जाओ। फिर उन्होंने ब्रह्म सूत्र को खड़े कर दिया, बोले ब्रह्म सूत्र बताओ। ब्रह्म सूत्र भी खड़े होकर बोले अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा, हाँ अथा तो ब्रह्म जिज्ञासा। जब तक तुम ब्रह्म को पास में नहीं जाओगे तब तक तुमको शाश्वत शांति नहीं मिलेगी। इसलिए अनावृत शब्दात अनावृत शब्दात, उसको पाने के लिए सरल उपाय क्या है? हरे कृष्ण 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 हरे हरे, लाउडली हरे राम राम राम, और एक बार जोर से बोला हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। उन्होंने भी बड़े बड़े श्लोकों को, बड़े बड़े उन्होंने सूत्रों को उन्होंने भी बताए। भगवान सुन करके बोले हाँ तुमने भी बहुत अच्छी बात बताई, लेकिन मेरे को सही सही आंसर नहीं मिला, तुम बैठ जाओ। फिर उन्होंने जितने उपनिषद को पूछे बताओ तुम्हारी क्या इसमें सिद्धांत है, उपनिषद बताए सा परानुरक्त ईश्वरे, भगवान को प्रेम करनी चाहिए, भगवान के प्रति प्रेम अनुरक्ति श्रेष्ठ अनुरक्ति होनी चाहिए, हैं, इसलिए अनन्य ममता विष्णु ममता प्रेम संगता। जैसे उद्धव नारद आदि जैसे भगवान के प्रति प्रेम किया है ऐसे भगवान को प्रेम करनी चाहिए, भक्ति मिलेगा। भगवान बोले हाँ तुम भी बहुत अच्छी अच्छी बात बताए, लेकिन तुम बैठ जा, सिट डाउन। तब फिर उन्होंने पूछा बोले किसको, जितने पुराण हैं सारे पुराणों को उन्होंने पूछे, बोले बताओ तुम लोगों क्या विचार है। पुराण भी खड़े होकर बोले देखो, हैं, पुराण ने बताए देखो
Varnasram Acharabhatad Parusvan Parapuman Vishnuraradhyatapantat Nannat Tatra Sakarana. अगर तुम भगवत प्राप्ति करना चाहते हो क्या करो, अपना वर्ण अपना आश्रम में रह करके अपना वर्ण आश्रम धर्म को जाजन करो, इसी से ही धीरे धीरे तुमको भगवत भक्ति प्राप्ति होगी। इसलिए वो भी बड़ी बड़ी बात बताए, भगवान सुन करके बोले हाँ तुमने भी अच्छी बात बताई, लेकिन तुम भी सिट डाउन। तब उन्होंने गीता को खड़े किया, बोले गीता बताओ तुम क्या बोलना चाहते हो। गीता भी खड़ी हो गई, गीता भी खड़े होकर बोले सर्वधर्मान परित्यज्य, बोलो कोई कोई श्लोक याद नहीं है, माम एकम शरणम ब्रज। इसलिए तुम सारे धर्मों को छोड़ करके केवल मेरे शरण में आ जाओ। इसलिए मनमना भव और मत भक्त भव और माम जाजी माम नमस्कुरु। इसलिए केवल मन मेरे को दे दो, पूजा मेरी करो, भक्ति मेरी करो, नमस्कार मेरे को करो, हैं। इसलिए यज्ञार्थात कर्मन अन्यत्र लोकयम कर्म बंधनम। इसलिए जो कुछ करो भगवान के लिए करो, नहीं तो तुमको कर्म बंधन की प्राप्ति होगी। इसलिए गीता भी खड़े होकर के उन्होंने भी जत करो सी जत सनासी जत जोहसी ददा सी जत जत तपस्वी कौंतेय बोला तत्कुरुष मदर्पणम। इसलिए कृष्ण कहते हैं अर्जुन तुम जीवन में जो कुछ करते हो मेरे लिए करो, हैं, सब कुछ मेरे लिए, जो खाओ जो पियो जो करो सब कुछ मेरे लिए करो, हैं, मेरे लिए करो। गीता भी खड़े होकर बहुत कुछ बात बताए, लेकिन भगवान उसको भी सुन करके बोला हाँ तुमने भी बहुत अच्छी अच्छी बात बताई है, इसलिए लेकिन सिट डाउन बैठ जाओ, हैं। अभी जितना सब शास्त्र है ना, सब अक्के बक्के चक्के हुए, सब देख रहे हैं, बोले भैया हम इतने इतने अच्छी अच्छी बात बताए, भगवान संतुष्ट नहीं हुए, हैं, ठाकुर जी संतुष्ट ही नहीं हुए, कमी क्या रह गई। लेकिन केवल एक ग्रंथ रह गया, केवल एक ही ग्रंथ रह गया, वो भागवत ग्रंथ। अभी सब सोच रहे हैं अभी ये भागवत क्या आंसर देगा, हैं, अभी सबके सब भागवत का मुंह को ताक रहे हैं, देख रहे हैं। तो उन्होंने श्री भागवत को बोले, बोले भागवत बताओ इसी विषय पर तुम्हारा क्या सिद्धांत है। तो भागवत ने उन्होंने दो श्लोकों को भागवत में बताया, जिसको सुन करके भगवान बड़े खुश हो गए। बोले दो श्लोक क्या बताए, एक श्लोक बताए जिसको श्री भरत महाराज श्री रघुगण महाराज को बता रहे हैं। बोले रघुगण न तपस्या न जाति न निर्वापना गृहत्वा नैव छंदसा नैव जलाग्नि बिना महत पदो रजो अभिषेकम। हाँ, इस श्लोक याद है किसको, किसको याद है, किसको याद नहीं। इसलिए देखो इसमें कह रहे हैं रघुगण महाराज को, कह रहे बोले रघुगण भगवान को तृप्त करने का, भगवान को प्रसन्न करने का व भगवत भक्ति पाने के लिए रघुगण न तपस्या। अगर कोई सोचे हम अपना चेष्टा से तपस्या करके ना है भगवान को पालेंगे, हमें किसी साधु भादु की जरूरत नहीं, हम स्वयं तपस्या करके पालेंगे, बोले तपस्या से भगवान नहीं मिलते हैं। नहीं तो तपस्या हिरण्यकश्यप को भगवान मिल जाते। हिरण्यकश्यप ने कितना साल तपस्या किया पता है, बोलो 60,000 साल, और एक अंगुल को पर खड़े होकर के हाथ को ऐसे करके और इतने तपस्या किया ना, सारा शरीर में दिमक चाट गया, हैं, दिमाग चाट गया उसको शरीर में। अगर तपस्या से मिलते हिरण्यकश्यप को मिल जाते, हैं, हिरण्यकश्यप भी तो रावण 10 बार सर काट करके दे दिया, दशानन बन गया, उसको भगवान मिल जाते। बोले भैया तपस्या से नहीं मिलने वाले हैं। बोले न जाति, अगर कोई सोचे हम तो बहुत उच्च कुल में जन्म ग्रहण किए हमें भगवान मिल जाएंगे, बोले जाति से भी नहीं मिलने वाले। बोले न इज्जा, इज्जा मतलब पूजा पाठ करना, हैं, दिन रात भर पूजा पाठ कर रहे हैं। हमारे इंडिया में कुछ माताएं हैं क्या करती हैं, सवेरे 6 बजे निकलेगी और घर में 12 बजे आएंगे। बोले कैसे क्या पूजा करेगी, पहले जाके पीपल का पेड़ में पानी देगी उसमें धागा बांधेगी, फिर वहां से चलेगी और एक माता जी कंकाली माता मथुरा में, वहां जाकर के 1 मील दूर में वहां पर माता जी की पूजा करेगी, फिर वहां से 1 मील जाएगी भोले बाबा की पूजा करने वहां, फिर उसको पूजा करके कोई एक है संतोषी माँ वहाँ
ऐसे करते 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 सवेरे 6 बजे निकले गए, रात 12 ये दोपहर को 12 बजे पहुंचे। बोले क्या किया? बोले हमने इसको पूजा किया, उसको पूजा किया, उसको पूजा किया, और सारे पूजा करके आए हैं सारे। कहते ऐसे पूजा करने से हैं, ऐसे पूजा करने से भगवान नहीं मिलेंगे, न जाति न इज्जत, न निर्बाप, न गृहत बा। बोले हमने घर संसार छोड़ दिया, हम तो त्यागी हो गए, साधु बन गए, जटा जुट धारण कर लिया, क्या इससे भगवान मिलेंगे? बोले नहीं। अब वृंदावन में जाओ देखना, कि वहाँ पर एकादशी का भी अन्न खा रहे हैं, रोटी खा रहे हैं, और उनको कपड़ा पहन लिया, ऐसे कपड़ा पहन लेते हैं। कहते वहाँ खाने के लिए तुमको ऐसे कपड़ा पहनना पड़ेगा, फिर वहाँ खाना मिलेगा। एकादशी में चाना और रोटी खा रहे हैं, हैं? कोई संप्रदाय फंप्रदाय साधु नहीं, इसलिए कहते क्या इससे भगवान मिलेंगे? बोले इससे भी नहीं मिलेंगे, हैं? भले छंदसा, बोले हम वेद पाठ करते हैं, क्या वेद पाठ करने से मिलेंगे? बोले नहीं, वेद पाठ से भी नहीं मिलेंगे, हैं? फिर नहीं भाई जलाग्नि, दिन भर जल और अग्नि की पूजा करते, क्या मिल जाएंगे? बोले नहीं। बोले आप तो पूरा नहीं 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 सारे ना ना कर दिए, सब नहीं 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 कर दिया, फिर तो बताओ मिलेंगे कैसे, तो बताओ। बोले केवल एक उपाय है, बिना महत पदो रजो भी से कम। जब तक कि कोई शुद्ध साधु की शरण में नहीं जाएंगे, जब तक किसी शुद्ध साधु की शरण में नहीं जाएंगे, हाँ, जो एकनिष्ठ भगवान की भक्ति करने वाले, कृष्ण रस भाविता मती, जिनका मती कृष्ण रस में डूबा हुआ हो, बाल राधा रस भाविता मती, जिनका मती राधा कृष्ण महाप्रभु भक्ति में, जिनकी मती डूबा हुआ है, भले जब तक ऐसे किसी भक्तों का संग नहीं करोगे ना, भले ही तुमने जो कुछ कर लो, भगवान मिलने वाले नहीं। इसलिए भक्ति मिलने का एक उपाय है, भक्तों का शुद्ध वैष्णव परंपरा में जो साधु आए उनकी शरण में जाना। उनकी शरण में जाओगे तो भक्ति जिसको पास में होगा वही तो भक्ति देगा ना, जिसको पास में भक्ति नहीं होगा तुम्हें भक्ति देगा कहाँ से? जिसको पास में हो तो वही तो तुमको भक्ति दे सकता है। इसलिए उन्होंने एक श्लोक बोले, और दूसरा श्लोक उन्होंने बोले, जब हिरण्यकशिपु प्रहलाद से पूछे, बोले प्रहलाद ये बताओ तेरे को बुद्धि किसने बिगाड़ा, तेरे बुद्धि किसने बिगाड़ा है? जो बात करे सारे बात में कह रहे हो, श्रवणम कीर्तनम विष्णु स्मरणम पाद सेवनम अर्चनम वंदनम दास्य सख्य, जो बात करते हो, बोले भगवान का नाम लो, भगवान का कीर्तन करो, भगवान की पूजा करो, भगवान की पाद सेवन करो, भगवान की सखा, तुम भगवान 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 है, तेरे को बुद्धि किसने बिगाड़ दिया है? बोले उसी समय तो एक हिरण्यकशिपु था, अभी तो घर घर में हिरण्यकशिपु हो गए हैं, घर घर में। अगर बेटा अगर सिगरेट फूंकता है ना, बोले वेरी गुड, अगर शराब पीता बोले और वेरी वेरी गुड, जुआ खेलता बहुत और भी वेरी गुड, नाइट क्लब में जाता पूरा वेरी गुड है, लेकिन अगर कोई अगर गले में कंठी तिलक भजन करना शुरू कर दे ना, बोले ये कौन सा बीमारी तुम्हें पकड़ लिया कौन सा रोग तेरे को आ गया इस ये उम्र कोई भक्ति करने का? अभी से कंठी माला तिलक ये सब किया है, ये कौन सा बीमारी मतलब घर घर में सब रावण जन्म हो लिए हैं। अगर कोई परिवार में कोई व्यक्ति अगर प्रभु का भजन में लग जाए ना, आप देखना जब भक्ति करते होंगे तो आपका पूरा परिवार तुमसे बिगड़ा हुआ होगा। मतलब अभी हमारे साथ में बैठ कर शराब नहीं पीता है, हैं? हमारे साथ में बैठ कर मांस नहीं खा रहा है, पता नहीं ये कौन सा दल में चला गया, हरे कृष्ण वाले दल में हैं। इसलिए गले में कंठी माला, पता नहीं ये कौन सा, हाँ ये कौन सा धर्मों का अपना लिया है, इसलिए हाँ इसलिए पता नहीं कौन सा चले गए, सबसे अलग दिखते हैं, हाँ अलग दिखते हैं। इसलिए इसलिए हिरण्यकश्यप ने बताया, बताओ तेरे बुद्धि किसने बिगाड़ा है, तेरे बुद्धि को बिगाड़ा किसने? लेकिन उसका खुद बुद्धि बिगाड़ा हुआ ये चीज को नहीं बोल रहा है, बोले तेरे बुद्धि किसने बिगाड़ दिया है, खुद का बुद्धि बिगड़ा हुआ उसकी। इसलिए बताओ ये जो संढा अमरक है, तेरे जो गुरु है, क्या ये तुम्हारी बुद्धि को बिगाड़ दिए? संढा और अमरक, इसलिए उन दोनों गुरु का नाम क्या है, संढा और अमरक, मतलब क्या? संढा मतलब होता है साढ़ लो बुलक, अमरक मतलब होता है मंकी है। कहते जो टीचर अपना स्टूडेंट को भगवान की भक्ति की शिक्षा नहीं देते हैं, इसलिए भागवत में उसका नाम दिया संढा और अमरक। कहते वो साढ़ और बंदर है सबके सब,
ये सब के सब कोई गुरु नहीं है। गुरु तो हुए हैं गुकार अंधकारत्वात् रुकारतस्य निरोधक, जो हमारी हृदय से अज्ञान रूपी अंधकार को हटा करके भगवान की दिव्य ज्ञान को संचार करे, वो गुरु है। हैं, इसलिए बोले ये क्या तुम्हारी बुद्धि को बिगाड़ दिए। तब श्री प्रह्लाद महाराज कहते हैं, बोले पिताजी नैसांग मतिस्तावत उरुंग क्रवांग्री स्पिशार्थ अनर्थ अपगमम जदर्थ मई असाम निष्किंचना नाम न बृणति जावत। बोले पिताजी ये जो मन है ना, आप कह रहे हो संडा अमर क्या बिगाड़ दिया। बोले ये क्या बिगाड़ेंगे, इनका मति खुद भक्ति में लगाई हुआ नहीं है। बोले तब तक ये मति भगवान की चरण में नहीं लग सकते। बोले कब तक, बिला बिना महत बदो रजो विषकम निष्किंचना नाम न वृणित जापत। जो सचमुच से भगवान की भक्ति कर रहे हैं निष्किंचन होकर के, दिन रात भगवान की भक्ति, भगवान की प्रेम में जो डूबे हुए भक्त हैं, बोले पिताजी जब तक उनकी संग नहीं करोगे, भले ही जीवन में जो कुछ कर लो, भगवान की भक्ति मिलने वाले नहीं। जब भागवत खड़े होकर ये दो श्लोक बोले ना, हे भगवान कृष्ण खुश हो गए, भगवान कृष्ण प्रसन्न हो गए। बोले मैं यही सुनना चाह रहा था, मैं यही सुनना चाह रहा था। और जब जितने लोग थे ना सब ताली बजाए, क्या किया इसलिए कहते सबके सब ताली बजाए। बोले भगवान, बोले हाँ थैंक यू, हाँ थैंक यू, इसलिए मैं धन्यवाद तुम्हें, मैं ऐसी ही सुनना चाह रहा था। इसलिए यहाँ पर श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर स्थापन करते हैं, भक्ति केवल भक्तों की कृपा से ही मिलेगी। जब तक आप किसी भक्तों का संग नहीं करोगे ना, आपको भक्ति नहीं मिलेगी। हैं, देखो आप लोगों को देख लो, आप लोग खुद को देख लो, अभी यहाँ पर क्यों बैठे हो। आज संडे है ना, संडे है ना, आज लोग क्या करते होंगे, सो पार्टी मनाते होंगे, पता नहीं कहाँ कहाँ जाकर शराब पीते होंगे, सिगरेट फूंकते होंगे, कहीं नाइट क्लब में जा गए होंगे, कहाँ उल्टा पुल्टा डिस्को डांस लगा करके पता नहीं क्या करते होंगे, है ना। आज जाकर देखो, आज सब सब उल्टा पुल्टा काम करते होंगे, लेकिन लेकिन आप लोगों को देखो, लेकिन आप लोग आज यहाँ पर बैठी करके कथा सुन रहे हैं, भगवान की कथा सुन रहे हैं, भगवान की कीर्तन कर रहे हो, सत्संग में बैठे, ये किसका फल है, साधु का फल है। किसका फल है, भक्तों का संग का फल, ये विजय प्रभु का फल है। इसलिए विजय प्रभु ने सेमिनार दिया, अरे विजय प्रभु को भक्ति कहाँ से मिली, बोले भक्ति वेदांत श्रील नारायण गोस्वामी महाराज से मिली। बोले उनको भक्ति कहाँ से मिली, भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज से। उनको भक्ति कहाँ से मिली, भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी प्रभुपाद से। हैं, इसलिए आप देखोगे ना ये धारा टूटते टूटते जाते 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 कहाँ से आती हैं, ये भगवान कृष्ण से ही आया। भगवान कृष्ण से ही ब्रह्मा ब्रह्मा नारद व्यास करते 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 ये भक्ति धारा में भक्तों का संग से ही ये भक्ति यहाँ तक प्रकटित हुई है। इसलिए कहते भगवान भक्ति करना तो क्या करना, हमें भक्तों का संग करना, भक्तों का संग। देखो और एक चीज समझो, जैसे है ना अब लोग बहुत सारे लोग मुझे लगता है माला भी लिए हैं, कुछ कुछ लोग माला भी लिए हैं, लेकिन अभी चूंकि वो भक्त माला तो ले लिया, लेकिन चूंकि ये भक्ति संग में नहीं आ रहे हैं, पता नहीं माला भी दो दिन बाद में माला भी छूट जाती है, तिलक भी छूट जाती है, गला से कंठी उतर जाती है, भक्ति भक्ति खत्म। कारण क्या, बोले कारण है जब हम गुरु जी से हरिनाम लेते हैं, मानो हमने एक पौधा को बोया है, एक बीज को हमने गमला में बोया, अगर उसमें पानी नहीं दोगे तो कब तक हो जाएगा, दो दिन बाद में सूख ही जाएगी वो गमला, सूख ही जाएगी वो, पानी की जरूरत है। पानी क्या है, महाप्रभु कहते हैं श्रवण कीर्तन जले करे सचन, श्रवण और कीर्तन यही पानी है। मतलब जब तक हम भक्तों का संग में आते रहोगे ना, तब तक तुम्हारी भक्ति हरी भरी रहेगी। जैसे गमला में कोई पौधा है वो कब तक हरी भरी रहेगी, बोले तब तक रहेगी जब तक उसमें पानी देते रहोगे। अगर पानी नहीं दोगे ना, तिलक भी करना भी भूल जाओगे, गुरु मंत्र भी छूट जाएगी, हरिनाम माला पता नहीं जहाँ के तहाँ लटक रहेगा। हाँ, अगर चाहते हो नहीं हमारी भक्ति कंटिन्यू रहे, भक्ति हमारी कंटिन्यू रहे, सत्संग में आते रहो।
भक्तों का संग में आते रहो, भक्तों को संग में जब तक आते रहोगे तुम्हारी भक्ति हरी भरी रहेगी, भक्ति तुम्हारी हरी भरी फ्रेश रहेगी भक्ति। भक्त संग छूट जाएगा तो सब छूट जाएगी। इसलिए भैया सारा दुनिया छूट जाए, एक दिन तो दुनिया छूटेगा ही, लेकिन भक्तों का संग नहीं छूटे। ये चीज को ना अपना कपड़ा में गांठ बांध दो अच्छे तरह से, ऐसे ना गांठ गांठ बांध दो, समझते हो? मतलब है हमसे दुनिया छूटे लेकिन भक्तों का संग नहीं छूटे, भक्तों का संग नहीं छूटे हैं, भक्तों का। इस विशेष करके कलयुग में ना, कलयुग में बताए प्रभुपाद कहते संघे शक्ति, मतलब कलयुग में कोई सोचेगा नहीं कोई जरूरत नहीं भक्त संघ में जाने का, अपना घर में भजन कर लेंगे कीर्तन कर लेंगे, नहीं, दो दिन बाद में सारी छूट जाएगी। क्योंकि कलयुग में संघे शक्ति, जब संघ में रहेंगे हैं, एसोसिएशन में रहेंगे, भक्तों को साथ में रहेंगे, तभी भक्ति करने की शक्ति मिलेगी। इसलिए भक्ति में नौ ठाकुर कहते हैं एकाकी अमार नाही पाए बल हरि नाम संकीर्तने, तुम्हें कृपा करी श्रद्धा बिंदु दिया देह कृष्ण नाम धने। अकेले कलयुग में भक्ति नहीं कर सकते, ठीक है ना? इसलिए भक्तों के संग में आते रहो, भगवान की कथा कीर्तन सुनो, भगवान की नाम जप करो, फेस्टिवल करो हैं, जैसे राधा अष्टमी बनाया, जन्माष्टमी बनाया, आनंद आया कि नहीं बताओ? किसको किसको आनंद आया है? सबको आनंद आया। हाँ, इसलिए क्योंकि भक्तों का संग में नाम कीर्तन भक्ति रस में हैं, इसलिए कहते वैष्णव संगत मान आनंदित अनुक्षण सदा है कृष्ण पर संग, भक्तों के संग में ही आनंद है, भक्त का संग में ही रस है, ठीक है ना? इसलिए भक्तों का संग करते रहो, भगवान की भजन करते रहो, बस उसमें आनंद है। हाँ देखो, आज श्रील प्रभुपाद ने कुछ सुंदर सुंदर उपदेश दिया है, हैं? उसमें एक दो उपदेशों को हम आज श्रवण करते हैं। प्रभुपाद ने उसका नाम है भक्ति का जो भजन रहस्य है, हैं? भक्ति हरिनाम, भक्ति की भक्ति की निगुड़ रहस्य उसमें बताए प्रभुपाद, बड़े सुंदर सुंदर उपदेश बताए। उससे एक दो उपदेशों को हम सुनते हैं। प्रभुपाद कहते हैं उनका जो पहला नंबर जो उपदेश है, बोले परम विजय ते श्री कृष्ण संकीर्तनम, यही गौड़ीय मठ का मूल सिद्धांत है, हैं? यही मूल धर्म है। क्या है? परम विजय ते श्री कृष्ण संकीर्तनम, मतलब है भगवान का नाम ही कलयुग में मुख्य रस। इसलिए भगवान कलयुग में सबसे सरल उपाय बताए, बोले कलयुग में ज्यादा परिश्रम की जरूरत नहीं, जो कुछ करो अपना हाथों में ठाकुर को सेवा मान कर करो, ठाकुर की सेवा मान करो। नौकरी कर रहे हो, बोले क्यों? नौकरी को जरूरत है, ये मत समझो जरूरत नहीं, नौकरी जरूरत है। हीरो नहीं आएगा तो पैसा क्या है? लक्ष्मी है। पैसा कौन है? लक्ष्मी। मूल लक्ष्मी कौन? राधा रानी। पैसा लक्ष्मी है, पैसा लक्ष्मी है, इसलिए लक्ष्मी नहीं होगा तो ठाकुर की सेवा कैसे करोगे बताओ? लक्ष्मी हो तभी तो इतना बड़ा हॉल घर का पैसा पेमेंट किया, और इतने बढ़िया बढ़िया प्रसाद, और बढ़िया बढ़िया हाँ इतने जूस और प्रसाद सबको खिलाया, तभी पैसा तो आए। पैसा हो तभी तो कार करके यहाँ तक आए हो, पैसा नहीं होगा तो कहाँ से करोगे? इसलिए नौकरी जरूरत है। लेकिन जो नौकरी किस लिए कर रहे हो? बोले पैसा। बोले पैसा कौन? माँ लक्ष्मी। मूल लक्ष्मी कौन? राधा रानी। इसलिए राधा रानी क्या है? कृष्ण की सेवा करने वाली, इसलिए उनका नाम राधा। इसलिए हम पैसा कमा रहे हैं, इसलिए नौकरी कर रहे हैं। किस लिए नौकरी कर रहे हैं? ठाकुर जी की सेवा के लिए, हैं? इसलिए घर में रोज रोज बढ़िया बढ़िया प्रसाद, यहाँ पर जब आते हैं ना सब महाराज लोग, यहाँ तो रोज देखता हूँ भंडारा, रोज फेस्टिवल है ना, रोज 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 केक, रोज रोज टफू, रोज रोज और क्या सोया, और रोज रोज हैं फ्राइड राइस, रोज रोज जूस, पता नहीं यहाँ पास्ता पिज्जा यहाँ पर तो हाँ, जब मैं जब से आज देख रहा हूँ पता नहीं रोज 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 बढ़िया बढ़िया प्रसाद, रोज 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 फेस्टिवल है, हैं? इसलिए
बढ़िया बढ़िया बनाओ क्यों भगवान के लिए भगवान के प्रसाद के लिए अपना घर को भी सुंदर बनाओ बोले क्यों ये घर नहीं ये क्या है भगवान की दरबार है भगवान की मंदिर है भगवान की मंदिर है इसलिए कहते प्रभुपाद कहते आप अपना हाथों में जो कुछ करो भगवान की सेवा मान कर करो हाथों में काम और मुंह में भगवान के नाम लो मुंह में क्या करो हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 और एक बार जोर से बोलो बोले हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे इसलिए भक्ति विनोद ठाकुर कहते हैं हरि नामाश्रय करि जतन तुम्ही थाकह अपन काजे भगवान का नाम को आश्रय करते हुए और अपना काम करते रहो कहते ये प्रभुपाद का ये पहला उपदेश है और जो दूसरा उपदेश है देखो बड़ा महत्वपूर्ण प्रभुपाद बहुत अच्छी बात कहते बोले देखो पहले भजन में मन नहीं लगेगा पहले भजन में नहीं लगेगा अब देखो अब टीवी देखो सीरियल देखो तीन तीन घंटा बैठ कर देख लोगे तीन तीन घंटा हाँ? उसमें कोई बोर नहीं होगा लेकिन केवल 10 मिनट के लिए माला लेकर बैठो केवल 10 मिनट के लिए माला लेकर के बैठो कब ये खत्म होगा बोले खत्म ही नहीं हो रहा है अभी तो ये माला खत्म नहीं हो रहा है ये माला कब खत्म होएगा हैं अगर खत्म हो अगर कुछ अगर माला अगर जप करते होंगे ना अगर किसी तरह से पूरी कर दिया ना उसको रख लेंगे बोले भैया आपको प्रणाम है आज और आज नहीं आज आपका दर्शन नहीं होनी चाहिए लेकिन प्रभुपाद एक अच्छी बात कहते हैं प्रभुपाद बोले देखो हमने कितने जन्म से भगवान को भूल करके आए हैं कितने जन्म से इसलिए हमारी जो विषय भोग करते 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 हमारी जो आदत है वो विषय भोग में लग गया उसमें ही रुचि हो गई और भगवान के भजन में तुम्हारी रुचि हो नहीं हो रही इसलिए पहले पहले भगवान के नाम में रुचि नहीं हो रही है इसलिए प्रभुपाद कहते चिंता मत करो प्रभुपाद कहते चिंता मत करो लगेगा ही नहीं मन क्योंकि तुम विषय भोग करते करते अनादिकाल से आए हो अनादिकाल से आए हो अभी तो तुमने भक्ति जगत में अभी किसी तरह से गुरु वैष्णव का कृपा से भक्ति में आए हो इसलिए प्रभुपाद कहते हैं भजन करते समय मन इधर उधर जाता है मन नहीं लगता कोई चिंता मत करो कोई चिंता करने का बात नहीं इसलिए क्या करो मन नहीं लगने पर अभी प्रभुपाद कहते हैं भैया माला लेकर थोड़ी समय बैठो माला लेकर के थोड़ी समय बैठो और बैठ करके हृदय से पुकार पुकार करके हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे हृदय से पुकार पुकार कर हरिनाम करो देखना अपने हरिनाम करते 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 कहते अनुदिन जन तब नाम गाय ग्रमित कृपया तब हैं प्रभु का नाम को धीरे धीरे करते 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 क्या हुआ धीरे धीरे हमारे अनर्थ नष्ट होते जाएगा अपराध नष्ट होते जाएगा पाप धीरे धीरे नष्ट हो जाएगा फिर धीरे धीरे क्या होगा भगवान के नाम में धीरे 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 तुम्हारी रुचि होगी और एक दिन इतना रुचि होगी भगवान के नाम में इतने प्रभु के नाम में क्योंकि अगर दुनिया में रस है ना केवल भगवान के नाम में ही असली रस है जो रस प्रभु का नाम में और ये रस और दुनिया में कहीं भी ये रस है ही नहीं जगत में जितने रस इसलिए महाप्रभु कहते ना प्रतिपदम बोला प्रतिपदम पूर्णामृत आस्वादनम ये श्लोक किसको याद है चेत दर्पण मार्जनम किसको इसको याद है बोलो हु इज द रिमेम्बरिंग दिस श्लोक एंड इसका मीनिंग किसका आता है मीनिंग आता है मीनिंग आता है गन स्पेशली हाँ श्लोक है ना मीनिंग इसको माइक दे दो हेलो हाँ बोलो Chetodarpanam means
The mirror of the heart is cleaned. Paramahadavagni nirvapanam. The fire of material existence is vanquished. Shri Akairavachandrika Vitaranam. The lotus of good fortune is going to sprout. Vidyavadhu Jivanam is the life of the Sankirtan, is the life and soul of all knowledge. Anandam Buddhivardhadam Pratipadam Purnam Tiritas Avadanam. It's an ocean full of bliss, and all the nectar can be tasted at every step. Sarvatma Snapanam, all jivas can bathe in it. Puram Vijayate Shri Krishna Sankirtanam. May there be victory for Shri Krishna Sankirtanam. इसलिए श्री भगवान स्वयं हमें पता नहीं भगवान का नाम में कितना आनंद कितना रस हमें पता नहीं इसलिए भगवान खुद कह रहे हैं मेरे अगर नाम जप करोगे तो कितना लाभ उसमें कितने आनंद भगवान खुद ये बात को कह रहे हैं ठाकुर जी स्वयं कह रहे हैं इसलिए प्रभुपाद कहते हैं भैया मन नहीं लगने पर भी क्या करो धीरे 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 मन को लगाओ धीरे धीरे मन को धीरे धीरे मन को लगाओ लगाते लगाते एक दिन इतने लग जाएगी फिर तो नाम के सिवाय जगत में और कुछ अच्छी नहीं लगेगी कोई इधर उधर का बात हो ना बोले ये बकवास है क्यों हमारा समय को नष्ट कर रहे हैं ये हमारी समय को क्यों नष्ट कर रहे हैं इसलिए प्रभुपाद कहते हैं क्या करो रोज माला लेकर के मन नहीं चाहने पर भी क्या करो सवेरे नहा धो करके माला लेकर के बैठो माला लेकर बैठो जब तक कुछ माला नहीं कर लेंगे ना तब तक खाना नहीं खानी चाहिए तब तो माला खाना नहीं खानी चाहिए पहले भजन बाद में भोजन इसलिए जब भक्ति में जब श्री मन महाप्रभु हरिदास ठाकुर के पास में प्रसाद लेकर के आए जब प्रसाद लेकर के आए जब तक वो 3 लाख हरिनाम पूरी नहीं करते थे 3 लाख तब तक हरिदास ठाकुर भोजन ही नहीं करते 3 लाख 3 लाख कितना होता है 3 बार 64 64 64 हाँ 1 लाख माला जब करो ना अगर तुम अगर कोई 16 माला जब करते हो आप देखना अगर 16 माला जब करते हो सवेरे से लेकर के शाम तक देखना 16 माला ही पूरी नहीं होता है सवेरे से शाम तक देखना माला 16 माला सवेरे से शाम तक पूरी नहीं कर पाते और 3 लाख हाँ 3 लाख कितना हो रहा है हाँ 4 बार 16 माला करोगे तो 1 लाख फिर ऐसे 3 बार 3 लाख मतलब दिन में कितना दिन माला करना पड़ेगा 21 घंटा तब माला करेंगे तब जा करके ये 3 लाख माला पूरी होगा लेकिन हरिदास ठाकुर रोज 3 3 लाख हरि नाम लेते थे महाप्रभु उनको सवेरे प्रसाद लेकर के आए बोले प्रभु प्रसाद लो हरिदास ठाकुर बोले प्रसाद लो देखो हरि नाम जप करने का कितना महिमा हम लोग ठाकुर को दर्शन करने जाते हैं ठाकुर जी को दर्शन करने जाते हैं लेकिन ठाकुर जी भक्तों को दर्शन करने आते हैं कारण क्या बोले कारण है भगवान की जो नाम में इतनी शक्ति है कहते श्री कृष्णा कर्षण चसा हृदय में जो प्रेम आएगा ना भगवान को ये नाम खींच करके भगवान को नाम खींच करके ले आएगी इतने शक्ति ये भगवत नाम में इतने शक्ति है हरिदास ठाकुर बोले प्रभु आज मैंने अपना 3 लाख माला पूरी नहीं कर पाई इसलिए आज मैं प्रसाद ग्रहण नहीं कर सकता हूँ देखो इसमें बड़ी अच्छी शिक्षा दिया है महाप्रभु बोले देखो हरिदास तुम तो वृद्ध हो गए हो थोड़ा कम तो करो सारा जीवन तो 3 3 लाख हरि नाम किया अभी वृद्ध हो गए थोड़ा कम तो करो हरिदास ठाकुर क्या कहते बोले प्रभु मेरे शरीर तो अच्छा है शरीर में कोई दिक्कत नहीं लेकिन प्रभु मेरा जो मन है ना असुस्थ बुद्धिमान ये जो मन है असुस्थ है ये बुद्धिमान असुस्थ हो गया है असुस्थ मतलब क्या होता है इसका बीमारी हो गया बहुत अच्छी बात असुस्थ मतलब क्या है अब देखना दूसरे काम में तो मन लग जाएगी लेकिन जब भगवान के नाम की बात आएगी ना लगेगा जैसे सर पर कोई पत्थर जैसे लद दिया सर में कोई जैसे पत्थर लद दिया इतना मतलब प्रभु का नाम से इतना नफरत लगता है जीवों को दूसरे चीज में नफरत नहीं लगती है कहते ये हमारी बीमारी हो गया है प्रभु के नाम में अच्छी नहीं लग रही है, हैं अच्छी इसलिए प्रभुपाद कहते थे सवेरे उठो और अपना जूती लो क्या करो अपना जूती लो और अपना मन को 100 बार पीटो 100 बार मन को पीटो मन को मतलब ये मन को समझाओ मन
सारा दिन हरि नाम करना, भगवान की भजन करना, भगवान की कथा सुनना, भगवान की भक्ति में लगे रहना, ये मन बड़ा दुष्ट हर समय उल्टा बुल्टा चिम जाना चाहता है, हैं? इसलिए प्रभुपाद कहते भैया चिंता मत करो, कद चिंता मत करो, माला लेकर बैठो, धीरे धीरे माला करते रहो, भगवान के नाम करते रहो, जितना तुम्हारी बीमारी खत्म होती जाएगी उतना भगवान का नाम तुम्हें मीठा होने लगने लग जाएगी। प्रभुपाद का तीसरा नंबर उपदेश है, कहते विशेष करके पांच तरह का भक्ति है। रूप गोस्वामी कहते हैं भक्ति रसामृत सिंधु में पांच तरह का भक्ति है। पांच तरह का भक्ति में अगर कोई भी एक भक्ति को अगर थोड़ी सी श्रद्धा पूर्वक कर दिया ना, भगवत प्रेम प्रकट हो जाएगा। बोले पांच तरह का भक्ति क्या है, कोई बता सकते हो पांच तरह का भक्ति क्या है? कि कौन कौन बताएगा, बोलो पांच तरह का भक्ति क्या है? कहते पहले तो नव विद्या भक्ति, उसके पर सार रूप में पांच तरह का भक्ति बताए। कौन बता सकता है? एक एक बताओ, बताओ एक कोई भक्ति का नाम बताओ, बोलो हरे कृष्णा, बोलो कोई एक भक्ति बताओ। पांच तरह का भक्ति में अगर थोड़ी सी कोई एक भक्ति जाजन कर दे तो रूप गोस्वामी कहते तुम्हें भगवत प्राप्ति हो जाएगा। पांच में एक एक कोई कोई बताओ। अरे नहीं नहीं हाँ हाँ हाँ, एक भक्ति भागवत श्रवण, इसके लिए ताली बजाओ। एक भक्ति भागवत श्रवण, और दूसरे भक्ति बताओ। हाँ मथुरावास, ये प्रभु के लिए ताली बजाओ मथुरावास। और तीसरा बताओ, कौन कह रहा है, कौन बताया? हाँ साधु संग, साधु संग। और हाँ, और चौथा बताओ, नाम कीर्तन, कौन बताए? हाँ, और पंचमा, हाँ हाँ सर्विंग डेटी। इसलिए इसलिए ठाकुर को पूजा, इसलिए रूप गोस्वामी कहते हैं कि जो पांच तरह का भक्ति है, अगर इसका कोई एक भक्ति का अगर थोड़ी सी भक्ति पूर्व श्रद्धा पूर्व कर लेना, उसको प्रेम प्राप्त हो जाएगी। लेकिन श्री प्रभुपाद यहाँ पर कह रहे हैं कि देखो जितने सारे भक्ति को साथ में अगर ये भगवान के नाम को नहीं जोड़ोगे ना, सब भक्ति तुम्हारी बेकार है। जैसे मथुरावास कर रहे हैं, मथुरावास तो कर रहे हैं लेकिन भगवान के नाम में रुचि नहीं, कर रहे तो मथुरावास लेकिन भगवान की नाम कर रहे नहीं हो, उल बेकार है। अर्चना पूजा कर रहे हो लेकिन तुम भगवान के नाम में तुम्हारी रुचि नहीं है, कहते वो भी तुम्हारी बेकार है, हैं? कहते भागवत सुन रहे हो लेकिन भागवत कथा तो सुन रहे हो लेकिन तुमको भगवान के नाम में तुम्हारी रुचि नहीं, बोले भागवत सुनना भी तुम्हारी बेकार है, हैं? कहते साधु संग कर रहे हो, साधु संग तो कर रहे हो लेकिन तुम्हारी भगवान के नाम में रुचि नहीं, कहते सब बेकार है, सब बेकार। अगर कहते कुछ भी नहीं कर रहे हैं, इसलिए बताए पहले बताए 64 भक्ति का अंग, उसका सार में बताए न तरह का, श्रवणम कीर्तनम विष्णु स्मरणम पाद सेवनम अर्चन बंदनम दास्य सख्य आत्मनिवेदनम, न तरह का भक्ति। उसको पहले सार रूप में लिया ये जो पांच तरह का भक्ति बताए, मथुरावास, श्रीमूर्ति श्रद्धा सेवन, साधु संग, भागवत श्रवण और नाम संकीर्तन, उसको पांच लिया। उसको फिर सार रूप में तीन भक्ति लिया, श्रवण कीर्तन और स्मरण, तीन भक्ति। लेकिन जो बीच में ये कीर्तन रखा, बीच में ये कीर्तन को रखा, क्यों? अगर ये कीर्तन करने पर श्रवण भी होगा वही स्मरण होगा। कहता अगर कुछ भी कोई भक्ति नहीं कर रहे हो, केवल एक भक्ति अगर कोई कर रहे है ना, वो एक भक्ति क्या है? ये हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। और एक बार जोर से बोलो, बोले हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। कहते भगव तार मध्य सर्वश्रेष्ठ नाम संकीर्तन, निरअपराधे नाम लैले पाए प्रेम धन। अगर बिना अपराध के अगर कोई नाम ग्रहण करते हैं, क्या होगा? तुमको प्रेम धन की प्राप्ति हो जाएगी। इसलिए प्रभुपाद यहाँ कहते हैं भगवत नाम को द्वारा ही भगवत प्रेम प्राप्ति होगा। इसलिए क्या करनी चाहिए? जो कुछ करो भगवान के नाम को ले करके सारे चीज करनी चाहिए, ठीक है ना? इसलिए महाप्रभु कहते हैं यह जप गया सबे
kariya nirbandha yahite sarvasiddhihaiva sagar sarvakhana bolaithe vidhinayar. Mahaprabhu ke agar ye harinam ko koi bina aparadh ko dwara karega to usko krishna prem krishna darshan aur usko harinam ko dwara krishna prapti hoega. Isliye jab hum shri gurudev se ye mala liye hain, gurudev se jab humne mala liya, गुरुदेव कहते तुमने माला नहीं ली हो, क्या मिला? गुरुदेव कहते तुम्हें गुरुदेव कृष्ण दिया है. क्या दिया गुरुदेव? तुम्हें कृष्ण प्रदान किया है. कहते अगर एक दिन ये माला जप नहीं किया तो, गुरुदेव कहते थे अगर तुमने एक दिन माला नहीं जप किया मानो आज भगवान सारा दिन ही भूखे रह गए. हरि से बड़ा हरि का नाम है. ये ठाकुर जी दिन भर भूखे रह गए, ठाकुर जी स्नान नहीं किया, ठाकुर जी कपड़ा नहीं बदलाए, ठाकुर जी भूखे रह गए. हैं, इसलिए नियम है कम से कम भोजन करने से पहले कुछ माला करके भोजन करो, कुछ माला करके भोजन करो. और क्या करो, फिर दिन में जब जब तुम्हारी फुर्सत होता है, जैसे गाड़ी में ड्राइविंग करते करते जा रहे हो, गाड़ी में ड्राइविंग करते करते जा रहे हो एक घंटा नहीं तो आधा घंटा, बस माला भी करते करते अगर इच्छा होएगी तो माला करते करते भी आप जा सकते हो, पूरी करने के लिए माला करते करते जा सकते हो. हैं, जैसे ट्रेन में जा रहे हो माला साथ में ले हो, बस अपना छुपा करके अपना चुंदरी को अंदर में ऐसे छुपा, अपना चुंदरी को अंदर में छुपा करके बस ट्रेन में आधा घंटा एक घंटा बस माला तुम्हारी पूरी हो जाएगी. देखो हमारी अंदर में इच्छा होनी चाहिए, मेन इच्छा. अगर ये इच्छा नहीं हो ना फिर कुछ नहीं होता है. अगर इच्छा हो तो सारे काम को कर सकते हो, सारे काम को करते हुए भी माला को हम पूरी कर सकते. निर्भर करता है इच्छा. जैसे फिल्म देखने जाओगे, कभी फिल्म देखे कि नहीं? अब देखना घर का काम 5 घंटा है लेकिन जो फिल्म है वो 3 घंटा की है, सीरियल 3 घंटा की. अब देखना 5 घंटा काम को हम 2 घंटा में निपटाते हैं, 2 घंटा में पूरी करते हैं, उससे 3 घंटा निकाल करके फिल्म देखने जाते हैं. जब 3 घंटा के लिए फिल्म के लिए निकाल सकते हो, क्या भगवान के नाम के लिए समय नहीं निकाल सकते? जिसमें शांति सुख, जिसमें आनंद शांति सुख मिलेगा और अंतिम समय में यही जाएगा और तो कुछ जाएगा नहीं. इससे ही शांति सुख सब कुछ इसी से ही मिलेगा तुम्हें. इसलिए गुरुदेव कहते थे खुद एक दिन भूखे रह जाओ. गुरुदेव कहते खुद एक दिन भूखे रह जाओ लेकिन माला को कभी भूखे मत रखो. गुरुदेव कहते माला को भूखे मत रखो. क्यों? जीवन में हमें जो कुछ करते हैं शांति के लिए, सुख के लिए. अगर जीवन में शांति सुख मिलेगा तो भगवान के नाम से ही मिलेगा. विश्व ब्रह्मांड को मंथन कर लो, शांति सुख कोई देने वाले नहीं. शांति मिलेगा तो भगवान के नाम से ही शांति सुख मिलेगा. इसलिए क्या करना, भूखे खुद रह जाना लेकिन माला को कभी भूखे रहना नहीं देना. माला को कभी भूखे नहीं रह देनी चाहिए. ठीक है ना? बोले श्री हरि नाम संकीर्तन की, बोले श्री सचिनंदन गौर हरि की, सच जैसे गुरुपाद पद्म की. हाँ, अब एनीबडी एनी क्वेश्चन, कोई किसको प्रश्न कुछ पूछना है बोलो, किसको कुछ प्रश्न करना है सोच लो, बोलो कोई प्रश्न करो पूछ लो. हाँ हाँ, हरे कृष्णा. ठीक है, खत्म कर देते ना. ठीक है, हरि बोल. ठीक है, हाँ तो कीर्तन कर देते. बोले हरे